हेलो दोस्तों, तो आज मेरा मन हुआ था हल्द्वानी जाने का, तो मैं हल्द्वानी के लिए हो जाती हूँ रेडी। और सबसे पहले मैं बस पकड़ती हूँ अपने हल्द्वानी के लिए। तो यार आधे रास्ते पहुँचने में मैंने देखा कि बहुत सारा हो रहा था आज कोहरा, क्योंकि यार काफ़ी दिनों से हल्द्वानी में धूप नहीं आई होती है। फिर पहुँच जाती हूँ मैं हल्द्वानी काठगोदाम, और काठगोदाम पहुँचने के बाद भैया भरवाते हैं पेट्रोल बस वाले। फिर मुझे बाज़ार से जाना होता है और ऑटो पकड़ना पड़ता है घोड़ा बढ़ाओ के लिए। मैं अपना ऑटो पकड़ लेती हूँ और उसके बाद चल देती हूँ अपनी मौसी के वहाँ को। और यार ऑटो में बहुत ठंडा हो रहा था। उसके बाद मैं पीती हूँ मौसी के वहाँ आके गर्मा गर्म चाय। और यहाँ आई होती है एक बिल्ली जो कि मुझे बहुत प्यार कर रही होती है। उसके बाद हम चला देते हैं गोलू और मैं आग जलाने के बाद यार हम बैठ जाते हैं आग के पास और आग सेकने लग जाते हैं।